भाई पहले वीडियो देखो, उसके बाद इसके फनी कमेंट्स देखेंगे। कौन सा लाइसेंस बनवाना है, 2 व्हीलर या 4 व्हीलर? 2 व्हीलर 8,000 रुपया लगेगा। अभी लाइन कटा हुआ है, लेमिनेशन बाद में होगा। जमीन का पुराना रसीद और खतियान लाए हैं। चाचा आपका तो जमीन मोटेशन हॉल है, इंटरनेट पर दिखा रहा है। ये जमीन आपका है, उसका बाप का नहीं। और शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। पूरा गियर बॉक्स चेंज करना पड़ेगा। क्या बात करते हैं यार? लग रहा है भाई अपनी पूरी शक्तियों का इस्तेमाल बोलने में कर दे रहा है। 1 HP है, रस कर देते हैं भाई लोग। भाई का इंजन खोलना पड़ेगा। आवाज में ही स्कैम है।